को देखिए, आज मैं आपको एक कैट दिखाने वाला हूँ और बहुत ही स्मार्ट। और ये देखें ये कैसे सोई पड़ी है। ये इसकी आंखें देख सकते हो माशाल्लाह। ये अभी से इसकी आंखें नींद में भरी पड़ी है। ये देखें और ये कितनी बड़ी है। और ये आवाज़ कैसे कर रही है, ये देख सकते हो आप। इसको इसको डराऊं मैं? म्याऊ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।